हेलो स्टूडेंट्स, कल मैंने जो आपको एपी के ऊपर पीडीएफ भेजी थी, आज मैं उसको एक्सप्लेन करूंगी. सो व्हाट इज एन एपी? एपी इज अ सीक्वेंस इन विच डिफरेंस बिटवीन ए टर्म एंड ए टर्म प्रिसीडिंग इट इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट. दैट इज कॉल्ड एन एपी. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू हैव 1, 3, 5, 7, 9 एंड सो ऑन, देन यू कैन सी दिस इज एन एपी. व्हाई? बिकॉज यू नो 3 - 1, दिस इज 2. 5 - 3, this is also 2. 7 - 5, it is 2. 9 - 7, this is also 2. So, difference between a term and its preceding term, difference between a term and its preceding term is always constant, and that constant is equal to 2. So, this is an AP. In other words, A1, A2, A3, A4, A5, if you have the sequence, then this is said to be an AP if A2 minus A1, this is same as A3 minus A2, this is same as A4 minus A3, this is same as A5 minus A4, and so on. So this difference, which is a constant, is called common difference. The difference which is always constant in this case is called common difference, and it is denoted by a small d. Now, you know A2 minus, if A2 is second term, A1 is first term, then you know A2 minus A1 is D. So you have A2 is equal to A1 plus D. Now if you suppose that your first term of AP is A, then you see that A2 is equal to A plus D. Now A3 minus A2, that is also equal to D. So A3 can be written as A2 plus D. Now AD kiske barabar hai? A plus D. A2 की वैल्यू हमने डाल दी A प्लस डी प्लस डी, विच इज सेम एज A प्लस 2D. सिमिलरली A4 माइनस A3 भी किसके बराबर है? D के बराबर. सो A4 किसके बराबर आ गया? A3 प्लस डी. A3 किसके बराबर है? A प्लस 2D. A प्लस 2D मैंने यहां वैल्यू डाल दी, तो दिस इज इक्वल टू A प्लस 2D प्लस डी, विच इज नथिंग बट A प्लस 3D. सो यूजिंग द पैटर्न, व्हाट यू कैन सी दैट फर्स्ट टर्म इज A, सेकेंड टर्म इज A प्लस डी, third term is A plus 2D, fourth term is A plus 3D. So watching this pattern, what can you observe? That nth term, which is also called the general term, this is denoted by A plus N minus 1D. Because jab first term thi, to A plus 0D hai humare paas, which is A. Second term ke case mein A plus 1 into D. Third term ke case mein A plus 2 into D. फोर्थ टर्म के केस में a प्लस 3 into D, मतलब एक कम. सो nth टर्म के केस में ये क्या होने वाला है? a प्लस n माइनस 1 into D. सो दिस इज डिनोटेड बाय an, विच इज कॉल्ड जनरल टर्म ऑफ द एपी. नाउ वी विल डू सम एग्जांपल्स. एग्जांपल नंबर 1, व्हाट इज दिस एग्जांपल? दिस सेज शो दैट 12, 5, -2, -9 एंड सो ऑन, दिस इज एन एपी. You are given a sequence and you have to show that this is an AP. अब इसको AP show करने के लिए हमें क्या show करना है? AP की definition. AP की definition क्या कहती है? कि कोई भी sequence AP कब होती है? When difference between a term and its preceding term is constant. So look at the difference. 5 - 12 किसके बराबर आया? -7 के. -2 - 5 ये भी किसके बराबर है? -7 के. -9 - -2 which is -9 + 2, that is also equal to -7. So -7 - -7 - -7 throughout. So that above progression is an AP. Now how to find general term? General term किसके बराबर है? हम अभी हमने कहा general term is nth term. Nth term is denoted by an. And what is the formula for nth term? A plus n minus 1 into d. A की वैल्यू, A क्या है? First term of the AP. First term कौन सी है यहाँ पे? 12. 12 प्लस n माइनस 1 इंटू डी की वैल्यू अभी हमने कैलकुलेट की है, विच इज इक्वल टू -7. सो यहाँ पे पुट कर दे दोनों वैल्यूज, तो ये क्या बन जाएगा? 12 - 7n + 7, विच इज नथिंग बट -7n + 19. सो जनरल टर्म ऑफ दिस एपी इज -7n + 19. नाउ कम टू एग्जाम्पल नंबर 2. फर्स्ट पार्ट सेज विच टर्म ऑफ द सीरीज 12 + 9 + 6 + 0, दिस इज इक्वल टू -30. इस सीरीज की कौन सी टर्म -30 के बराबर होगी, हमने ये जानना है. नाउ यहाँ पे वो जो फर्स्ट टर्म है वो किसके बराबर है? 12 के. और यहाँ पे जो d है वो क्या आएगा? क्योंकि ये उन्होंने दे ही रखा है कि दिस इज एन ए पी, तो यहाँ पे जो d है उसकी वैल्यू क्या आएगी? 9 - 12.
difference between a term and its preceding term. That is 9 minus 12, which is equal to minus 3. So, अब हमने क्या निकालना है कि इस सीरीज की कौन सी टर्म माइनस 30 के बराबर है. सो लेट अस सपोज जो nth टर्म है वो माइनस 30 के बराबर है. सो हमने nth टर्म का फॉर्मूला लगा दिया यहाँ पे a प्लस एन माइनस 1 इंटू डी जो हमने निकाला था अभी. सो वो किसके बराबर हम सपोज करके चल रहे हैं माइनस 30 के बराबर. a की वैल्यू क्या है फर्स्ट टर्म इज 12. सो a इज 12 प्लस एन माइनस 1. d की वैल्यू हमने क्या निकाली है माइनस 3. सो पुट इट माइनस 3 हियर. सो विच इज इक्वल टू माइनस 30. इसको सॉल्व किया, जब हमने सॉल्व किया तो यहाँ से हमारे पास n की वैल्यू क्या आई 15. सो व्हाट इज द कंक्लूजन कि जो इसकी इस सीरीज की 15th टर्म होगी वो किसके बराबर होगी माइनस 30 के बराबर. नाउ सेकेंड पार्ट क्या है एग्जाम्पल टू का. इज माइनस 100 एनी टर्म ऑफ दिस एपी. क्या इस एपी में कोई टर्म ऐसी होगी जो माइनस 100 के बराबर होगी. तो ये निकालने के लिए हमें सपोज करना है कि सपोज जो nth टर्म है इस एपी की वो माइनस 100 के बराबर है. अगर ऐसा सपोज करने से हम n की वैल्यू निकाल पाते हैं जो ना ही नेगेटिव हो ना ही फ्रैक्शन हो तो होगी माइनस 100 उसकी कोई टर्म. अगर n की वैल्यू ऐसा फॉलो करने से ऐसा प्रोसीजर फॉलो करने से नेगेटिव या फ्रैक्शन में आती है दैट मीन्स इसकी कोई भी टर्म माइनस 100 के बराबर नहीं है. सो लेट अस सपोज दैट nth टर्म इज माइनस 100. तो a n इज माइनस 100. a n nth टर्म का हमने फॉर्मूला लगा दिया a प्लस n माइनस 1 इन टू d. a की वैल्यू फर्स्ट टर्म 12 थी प्लस n माइनस 1. d की वैल्यू भी हमने निकाल चुके दैट इज माइनस 3. तो ये दोनों वैल्यूज हमने यहाँ पे पुट कर दी विच इज इक्वल टू माइनस 100. जब हमने इसको सॉल्व किया तो n की वैल्यू आई 115/3. सो दिस इज अ फ्रैक्शन. तो कोई भी टर्म जो है उस एपी की माइनस 100 के बराबर नहीं हो सकती. अगर यहाँ पे n की वैल्यू कोई पॉजिटिव इंटीजर आ जाती तो होती, क्योंकि कोई भी जो पोजिशन है वो कभी भी नेगेटिव या फ्रैक्शन में नहीं होती. सो नो टर्म ऑफ दैट एपी इज इक्वल टू माइनस 100. नेक्स्ट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर 4. इट सेज द थर्ड टर्म ऑफ एन एपी. देर इज एन एपी हुज थर्ड टर्म इज गिवन टू बी 25 एंड 10th टर्म इज गिवन टू बी माइनस 3. फाइंड द फर्स्ट टर्म एंड कॉमन डिफरेंस. हमने निकालना है कि इसकी फर्स्ट टर्म क्या होगी और कॉमन डिफरेंस क्या होगा. सो थर्ड टर्म हमें एपी की दी हुई है 25, a3 इज 25 एंड 10th टर्म इज माइनस 3. सो a10 इज माइनस 3. थर्ड टर्म का फॉर्मूला लगा दिया हमने. थर्ड टर्म का फॉर्मूला है a प्लस 2d एंड 10th टर्म का फॉर्मूला है a प्लस 9d. 10 तो 9, 3 है तो 2. सो दिस इज इक्वेशन नंबर 1 एंड दिस इज इक्वेशन नंबर 2. अब हमने इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है फॉर a एंड d. नाउ जब हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा 9d माइनस 2d दैट इज इक्वल टू माइनस 3 माइनस 25. तो वी हैव 7d इज इक्वल टू माइनस 28. तो d की वैल्यू यहाँ से क्या आई माइनस 4 के बराबर. अब ये जो d की वैल्यू हमने निकाली है ये या तो इक्वेशन नंबर 1 में डाल सकते हैं आप या इक्वेशन नंबर 2 में डाल सकते हैं. जब आप इसको इक्वेशन नंबर 1 में डालेंगे तो हमारे पास क्या आएगा a प्लस 2 टाइम्स माइनस 4 एंड दैट इज इक्वल टू 25. तो यहाँ से a की वैल्यू क्या आ जाएगी 33 के बराबर. सो वी हैव फर्स्ट टर्म 33 एंड जो कॉमन डिफरेंस है दैट इज इक्वल टू माइनस 4. Now we will do example number 6. It says if pth term of an AP is Q and qth term of an AP is P, हमने प्रूव करना है कि इसकी जो P plus qth term है वो 0 के बराबर है. हाँ जी, pth term AP is given to be Q and qth term AQ is given to be P. So pth term का formula हमने लगा दिया A plus P minus 1 into D. And that is given to be equal to Q. Qth term का formula आया A plus Q minus 1 into D. That is given to be P. अब हम इन दोनों equation को solve करेंगे for A and D. अगर हम इन दोनों equation को subtract कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा D times Q minus P is equal to P minus Q और वहां से D की value हमारे पास आ जाएगी minus 1 के बराबर. ये जो D की value है अगर हम equation number 1 में डालेंगे तो वहां से हमारे पास A की value आ जाएगी Q plus P minus 1. अब हमने निकालनी है P plus Qth term. P plus Qth term का फॉर्मूला क्या होगा. nth term का फॉर्मूला है A plus N minus 1 into D. So same way P plus Qth term का फॉर्मूला होगा A plus N को पुट करो P plus Q A plus P plus Q minus 1 into D. A की वैल्यू हमने पुट कर दी ये जो अभी अभी हमने निकाली है
q plus p minus 1 और d की वैल्यू हमने निकाली है minus 1. ये दोनों वैल्यूज यहाँ पे पुट करने के बाद जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो सारी टर्म्स कैंसिल हो जाएंगी और हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, 0 के बराबर. सो स्टूडेंट्स, आपकी जो एक्सरसाइज है 3.2 ये मैंने कवर कर दी है. अब आप इसके क्वेश्चन खुद ट्राई कर सकते हैं. अगर आपको ये लेक्चर समझ में आ गया है देन यू कैन सॉल्व एनी क्वेश्चन ऑफ द एक्सरसाइज 3.2. अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो प्लीज आप मुझसे इस ग्रुप में शेयर करें. थैंक यू.